साउंड कहते हैं। हम एक फिल्म में बहुत सारी सपोर्टिंग आवाज़ें सुनते हैं, जैसे कोई डोर खुल गया तो हमें डोर खुलने की आवाज़ आती है, कोई ऑपरेटर का सीरियस सीन चलता है तो हमें हार्ट बीट करने की आवाज़ बहुत क्लियरली सुनाई देती है, या कोई शीशा भी टूटता है तो वो भी आवाज़ हमें बहुत साफ करके सुनाई देती है। ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये जो सारी छोटी मोटी आवाज़ें हम अलग से रिकॉर्ड करके वो सीन में ऐड करते हैं, जिन आवाज़ों को हम रियल में रिकॉर्ड नहीं कर सकते। तो उन्हीं सारी आवाज़ों को फेक रिकॉर्ड किया जाता है फॉली स्टूडियो में, और ऐसी आवाज़ें रिकॉर्ड करने के लिए इस तरह का स्पेशल माइक यूज़ किए जाते हैं जो इतने सेंसिटिव कि सुई गिरने पर भी आवाज़ कैप्चर कर लेते हैं। तो सारी फेक आवाज़ें इसी तरह के माइक से रिकॉर्ड। जो वीडियो देख रहे हो उसे आवाज़ नहीं है, आवाज़ हम इस माइक से देंगे तो किस तरह से साउंड बनेंगे। To do Foley's. हाँ जोरदार लगा है, लेकिन उतना जोरदार लग नहीं सकता, लेकिन उनको साउंड में देना हो। ओके, तो जैसे कि ये क्या भाई, ये है चाटे का साउंड। चप्पल मारते हो। हाँ